नमस्कार दोस्तों, हम आपको एक जड़ी बूटी बता रहे हैं अच्छी खांसी के लिए। खांसी से क्या लोग वहाँ बहुत परेशान हैं। कहते हैं सब भाई लोग कि अंग्रेजी दवा खा खा के परेशान हो गए, गर्मी कर रही है, बहुत दिक्कत भी आ रही है, इससे खांसी जाने का नाम नहीं दे रही है, बहुत परेशान है। इसलिए हमने एक देसी फार्मूला तैयार किया है जिससे क्या है आपकी खांसी तुरंत चली जाएगी। अगर आपको अच्छा लगे हमारा फार्मूला तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, यानी लाल बटन को दबाएं और शेयर करें। तो क्या है, अदरक होता है, अदरक को लाकर 100 ग्राम या 50 ग्राम दवाई बनानी है। 100 ग्राम मान लो, 100 ग्राम अदरक को बारीक किसनी से बारीक किसकर उसको क्या है देसी घी में भून लो। देसी घी में भून कर अच्छी तरह भून जाए तो उसको क्या करना है, आपको उतना ही बराबर गुड़ लेना है। देसी गुड़ बराबर 100 ग्राम अदरक बारीक किसा हुआ और 100 ग्राम गुड़, उसको गर्म बर्तन में कड़ाही पे अच्छी तरह, बर्तन कोई बर्तन हो उसमें गर्म कर लो तो वो क्या अच्छी तरह मिल जाएंगे, दोनों अच्छी तरह बढ़िया राबसी बन जाएगी, अच्छी बहुत बढ़िया। तो इससे क्या है वो इतना अच्छा टेस्ट आ जाएगा, हर बच्चे, हर व्यक्ति, बूढ़ा हो या जवान हो या बच्चा हो, बहुत अच्छी तरह खाएगा। इसका टेस्ट इतना बढ़िया हो जाता है, बहुत अच्छा, खाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अच्छी तरह खाएंगे सुबह शाम 1-1 चम्मच, खांसी तुरंत चली जाएगी। छोटा बच्चा है तो आधी चम्मच खिला दो, ये थोड़ा खिला दो, तो जिससे क्या है खांसी आपकी तुरंत चली जाएगी। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, अदरक का और गुड़ का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई भी खा सकता है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इससे खांसी आपकी तुरंत चली जाएगी, बढ़िया, ना गर्मी करेगा ना कोई दिक्कत आएगी, बढ़िया एकदम बढ़िया। इससे क्या है खांसी तुरंत। और एक और फार्मूला बता रहे हैं आपको, जैसे तुलसी लो, 10 पत्ते तुलसी के लो, 10 काली मिर्च, आधी काली मिर्च, गोल गोल से काली मिर्च, तो दोनों को हल्का कूट लो अच्छी तरह, सिल पर मोटा मोटा कूट कर, और 200 ग्राम पानी लो, थोड़ा सा नमक डाल दो, तो पानी को गर्म करो, काढ़ा बनाओ, तो 1 कप पानी ले जाए तो उसको छानकर घूट घूट करके पी लो, तो उससे भी खांसी आती है। दोनों ही बहुत बढ़िया दवाई है। नमस्कार दोस्तों।